नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मा केयर चैनल में। आज हम बात करेंगे नए जेडक्स पी सिरप के बारे में, जिसमें और पैरासिटामॉल भी शामिल है। इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें पैरासिटामॉल है जो बुखार को कम करता है, साथ ही दर्द को में भी राहत देता है। फेनिलेफ्रिन है जो बंद नाक को खोलता है। क्लोरफेनिरामाइन जो एलर्जी और छींक को कम करता है। और साथ में डेक्सोमेथासोन है जो सूखी खांसी को शांत करता है। कुल मिलाकर हम ये सब कह सकते हैं कि इसका इस्तेमाल सर्दी, खांसी, गले की खराश और बुखार में राहत देता है। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।